हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। मैं नसीम खान आपका स्वागत करता हूं अपने न्यू यूट्यूब चैनल खान हेल्थ एंड फिटनेस टिप्स में। मैं बताने वाला हूं आपको कुछ घरेलू ऐसे उपाय जिनसे वन नाक, खांसी, सर्दी, जुकाम होंगे बिल्कुल दूर। तो आज मैं आपको एक होम रेमेडी बताने वाला हूं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं उस होम रेमेडी को। तो दोस्तों हमने ले लिया है 1 गिलास भरकर दूध। अब इसको डालेंगे हम फ्राईदान में और 1 चुटकी हम डालेंगे काली मिर्च। ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो ये तीखा हो जाएगा। 1 चुटकी हल्दी पाउडर और आधा चम्मच गुड़ या कद्दूकस करके डालें या आधा गुड़ डालें। तो दोस्तों दूध में उबाल आना शुरू हो चुका है, तो अब हम इसमें डालने वाले हैं 1 चुटकी काली मिर्च। ज़्यादा नहीं डालेंगे, इसे डाल। ये बहुत तीखा हो जाएगा, फिर मैं इसको ज़्यादा यूज नहीं करूँगा। इसमें हम यूज़ कर रहे हैं 1 चुटकी हल्दी पाउडर। तो गाइस ये देख सकते हैं अब खोल चुका है बिल्कुल। अब इसमें हम डाल देंगे गुड़। मैंने फ्लेम थोड़ा धीमा कर दिया है, अगर तेज़ फ्लेम रखेंगे दूध बाहर आ जाए। इसको चला देंगे, कुछ ही देर में हमारी रेमेडी बनकर हो जाएगी तैयार। बंद नाक, गले में खराश, बलगम वगैरह जो कुछ भी है सारा जड़ से हो गया। इसमें ये चाय सी बन चुकी है, एकदम चाय जैसा कलर आ चुका है इसमें और बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी ये पीने में।